अस्सलाम वालेकुम, मैं डॉक्टर आमिर इकबाल। मैं आज आपको हिचकी की बेस्ट होम्योपैथिक मेडिसिन बताऊँगा। एक हमें हिचकी जो आती है, एक्यूट होती है, नॉर्मल होती है, थोड़ी देर आके रुक जाती है। और दूसरा वो कुछ इस तरह के पेशेंट होते हैं, उनकी 7 दिन, 8 दिन, 10 दिन लगातार हिचकी रहती है, ठीक नहीं होते और वो परेशान हो जाते हैं। क्या हमें ज़्यादा खाना खाने की वजह से आ गई है या हमें थोड़ा कम खाना खाने की वजह से कई दफ़ा हम खाना नहीं खाते, लेट खाते हैं, अचानक खाते हैं तो हिचकी शुरू हो जाती है। इसकी ये वजूहात हो सकती हैं। तो जो मैं आपको होम्योपैथिक मेडिसिन बताऊँगा इंशाअल्लाह इससे आपकी हिचकी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। इस मेडिसिन का नाम मैगफ़ास्ट 6X है। इस मेडिसिन की 12 गोलियाँ आपने लेनी हैं और थोड़ा-सा नीम गर्म पानी लेना है, आधा ग्लास पानी लेना है और 12 गोलियाँ डाल लेनी है और थोड़ा-थोड़ा करके आप आस्ता-आस्ता करके पीना है। इंशाअल्लाह आपकी हिचकी ठीक हो जाएगी। उम्मीद करता हूँ मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। अपना बहुत सारा ख़्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।